गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम करने वाले हैं कुछ सीनरी टाइप्स का मतलब नेचुरल ड्राइंग। और ये मेरी कुछ फर्स्ट ड्राइंग होगी अगर मैं इसे बताऊँ नेचुरल सीनरी टाइप की। सो लेट्स बिगिन। या मैंने अभी इतनी कंप्लीट कर चुकी है। इसके आगे मुझे अभी यहाँ शेड्स देनी है और इसे करने के बाद थोड़ा सा क्लीन करना है जिससे थोड़ा अच्छी लगे। सो लेट्स बिगिन, आगे भी करते हैं। सो गाइस अब ड्राइंग मेरी पूरी अच्छे से ये कंप्लीट हो चुकी है और ये मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है। आपको कैसी लगी आप ज़रूर कमेंट में कीजिएगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।